आपल्या आसपासची बातमी असेल आपण सर्वांसाठीची आपण पाहत आहात सात मराठी न्यूज राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी अजितदादा गटाला ऑल नेपाळी समूह महाराष्ट्र राज्याच्या वतीने जाहीर पाठिंबा देण्यात आला आणि लगेचच ठाणे जिल्ह्यातील कल्याण या ठिकाणी नेपाळी समूहाच्या वतीने नेपाळी ने महिला मेळावा आयोजन करण्यात आला या कार्यक्रमाला पक्षाच्या वतीने प्रदेशाध्यक्ष सुनील तटकरे यांच्या मान्यतेने महेश शिंदे प्रदेश उपाध्यक्ष यांच्या प्रमुख उपस्थितीत ॲडव्होकेट गोरक्ष लोखंडे पक्षाचे सरचिटणीस ठाणे जिल्हा महिला अध्यक्षा कल्पनाताई लहू गायकवाड अजय मोरे गगन ज्वाला नेपाळी अभिनेता आकाश अधिकारी नेपाळी समूहाचे संयोजक आयोजक आणि वेगवेगळ्या भागातून आलेल्या नेपाळी समूहाच्या महिला भगिनी युवक युवती प्रचंड मोठ्या संख्येने उपस्थित होत्या या मेळाव्यामध्ये महिलांनी नेपाळी नृत्य करून नेपाळी संस्कृतीचे दर्शन घडविले उपस्थित असलेल्या सर्व प्रमुख पाहुण्यांना नेपाळी समूहाच्या वतीने शाल नेपाळी टोपी पुष्पगुच्छ देऊन अत्यंत आदरपूर्वक स्वागत केले आणि सर्वांचे मनापासून आभार मानून कार्यक्रमाची सांगता करण्यात आली यावेळी आपले मनोगत व्यक्त करताना राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे प्रदेश उपाध्यक्ष महेश शिंदे यांनी ऑल नेपाळी समाजाचे पाठिंबा दिल्याबद्दल जाहीर आभार व्यक्त केले आणि पक्षाच्या माध्यमातून आम्ही तुमच्या सोबत आहोत मुंबई ठाणे पुणे यापैकी कोणत्याही शहरात पशुपतीनाथाचे मंदिर उभारण्यासाठी आम्ही आपणास असे आश्वासित करत आहोत राज्याचे उपमुख्यमंत्री तथा पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष अजितदादा पवार यांच्या मार्गदर्शनाखाली आपण लवकरात लवकर एक बैठक लावून त्यामध्ये हा निर्णय घेतला जाईल असे सांगितले ब्युरो रिपोर्ट सात मराठी न्यूज कल्याण ठाणे और वो नेपालियों ने आज तक जतन करके रखा है तो मैं इतना ही कहना चाहूंगा और तुमको एक वादा करना चाहूंगा कि हम हमारी टीम पूरा महाराष्ट्र और महाराष्ट्र गवर्नमेंट आपके साथ में है आपके नेपाली समूह के जितने सदस्य थे उन्होंने मेरे साथ में बात की है ये आकाश अधिकारी जी मेरे पैंतीस साल के पुराने दोस्त है ये हम साथ साथ में खेलते थे कूदते थे बड़े हो गए मुंबई में एक बार एक हल्के दादा साथ के में मिले मुझे तो मैंने बोला आकाश आप तो बड़े एक्टर बन गए हो तुम्हारे नेपाली में ने इनकी बारिश फील्ड है पता है ना ये एक्टर हीरो है तुम्हारे तो ये यहाँ पे मुझे बताया कि बाबू हमारे लिए क्या करोगे मैंने इतना ही कहा मैं अकेले के लिए नहीं मेरे जितने महाराष्ट्र में रहते नेपाली भाई बहन के लिए कुछ करना चाहता हूँ ये मेरे भाई है एडवोकेट लोखंडे जी ये हमारी महिला है कलपा ताई जी हम सब साथ है हम, हमारी ये लहु गायकवाड़ जी है गगन जी है और सब हम आपके साथ में है तो मैं इतना ही कहूंगा की पशुपुदीनाथ का मंदिर यहाँ गवर्नमेंट को बोल के अतित दादा को बोल के पार्टी के सारी सदस्य को बोल के तुम्हारे सबके तरफ से जहाँ बम्बई में में या पूना में कहा बनाना चाहते सरकारी जगह का अलॉटमेंट करके वहाँ पे नेपाल से आने वाले अपने सदस्य भाई बहन इनको रहने की सुविधा नेपाली भवन और एक पुष्पोजनाथ मंदिर हम जरूर बनाएंगे इसके लिए इसके लिए आपका भी सपोर्ट हमें मिलना जरूरी है इसके लिए मैं इतना ही वादा करता हूँ हमारी बहनों ने जितना अच्छा परफॉर्म किया आकाश भाई आ रहे थे हम भूल गए हम बैठे बैठे इतना हमारी बहन अच्छे परफॉर्मेंस कर रही है हमारी बच्ची या हमारी भारत की बेटी है ये बेटी का संरक्षण करना हमारा फर्ज होता है ये हमारी बहना है हर बहना को मैं इतना ही कहूंगा मैं पुणे में महाराष्ट्र में हर जगह पे घूमता हूँ हर डिस्ट्रिक्ट में जाता हूं जितने भी जहां भी नेपाली भाइयों को कोई समस्या है कोई प्रश्न खड़ा हो जाए हमारा फोन नंबर मैंने सबको के रखा है हर बार हर हम तुम्हारे साथ है फिर से बोले एक बार पशुदान महाराज की बोलो भगवान बुद्ध की बोलो भगवान बुद्ध की नमस्कार तो सब्सक्राइब करा लाइक आ लिंक शेयर करा विसरू ना घटना जी अपने आसपास की बमी अल अपना सर्वी आपला चैनल अपनी बार मराठी न्यूज